जानवरों के कुछ ऐसे फनी मोमेंट्स जिन्हें देखकर आप हंस पड़ोगे। यहाँ पर ये डोगू बाहुबली मूवी देख रहा था और फिर इसे ऐसा जोश चढ़ा कि ये भेड़ों के ऊपर ही कूदने चला गया। यहाँ पर ये चूहा एप्पल के डाटा केबल को काट रहा था और फिर तभी घर के मालिक ने इसे रंगे हाथों पकड़ लिया और फिर बाद में चूहे की जमकर पिटाई भी हुई। यहाँ पर ये बंदा डोगी का मुंह केक में डाल रहा था और फिर तभी जब लड़कियों को चूहा मिलता है तो वो उससे बुरी तरह से डर जाती हैं और चूहे उन्हें जानबूझकर डराते भी हैं। और जब चूहा किसी लड़के को मिल जाता है फिर तो अब यहाँ पर यह कुत्ता खुद को होशियार समझकर दूसरे कुत्तों पर भौंक रहा था और जब इसको लात पड़ी